बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त भाई खिरियत होंगे। दोस्तों मैं मोहम्मद खलील डेरा गाजी कांदे बात कर रहा हूँ। ये महिला से मेरे पास दोस्त आए होते, इन्होंने बच्चों वाली बकरियाँ ख़रीदी हैं। ये वीडियो देख के आए होते। ये कुल टोटल जो ना 7 बकरियाँ हैं और 13 बच्चे हैं। बाकी ये दोस्तों से आपकी मुलाकात भी करवाते हैं, कहाँ से आए हैं और इनको बकरियाँ कैसी लगी हैं, और ये बाकी खुद ही आपको इंटरव्यू में बताएंगे। बाकी अगर कार को करवाना चाहते हैं तो कार को भी हमारी आल पाकिस्तान में सर्विस अवेलेबल है। अगर किसी भाई को हमारे फार्म के ऊपर विजिट करना चाहे तो वो भी आप कर सकते हैं। बाकी राब्ता नंबर हमारे स्क्रीन के ऊपर चल रहे हैं, तो ये आपको चीज़ें मिल जाएंगी। 7 बकरियां लिए हैं और 14 जना बच्चे लिए हैं। मेरी लोकेशन डेरा गाजी खान है। बाकी ये तो बच्चों वाली बकरियां सेल हो गई हैं। बाकी अगर आपको जिस तरह का माल चाहिए, जितना चाहिए ना, आपको खलील गोर फार्म में मिलेगा। तो बाकी हमारे पास आम में माल नहीं होता, हर नस्ल का जानवर होता है। आपको ये देखे छोटे छोटे बच्चे ना, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह से चारा खाने वाले ओरिजिनल चीज़ें हैं और प्योर गुलाबी बकरियां बड़े साइज़ में। ठीक है, 7 बकरियां और 13 बच्चे खरीदे हैं। तो बाकी दोस्तों से भी आके मुलाकात करवाएंगे, फिर जब इनके जानवर लोड करेंगे ना फिर भी आपको दिखा देंगे। बाकी आपको फार्म पे ऊपर जब भी आएंगे ना, जितना माल चाहिए ना आपको खलील गोर फार्म मिलेगा। बाकी हाल चाकरी का सर। बाकी बकरियाँ ये देखें तोता फेस की, और ये बच्चे आप चेक करें इसकी क्वालिटी। तो बाकी इधर रफ़ीक टूर यार है कर लो सारे माल के। ये देखिए माशाल्लाह से इनकी क्वालिटी आप देखें, बिल्कुल खूबसूरत है। बाकी हर रोज़ अल्हम्दुलिल्लाह से हमारे पास मेहमान होते हैं। अगर आप कार को करवाना चाहते हैं तो बात कार को भी आप करा सकते हैं। अगर आपको हमारे फार्म के ऊपर विजिट करना है तो वो जब भी आए, मर्जी जितना माल चाहिए आपको मिल जाएगा। बाकी ये तो इन्होंने बच्चों वाली अल्हम्दुलिल्लाह से बकरियाँ खरीदी हैं। बाकी अगर मुंदरे चाहिए, छतरे चाहिए, बकरे, जिस तरह का माल चाहिए ना आपको खलील गोर फार्म मिलेगा। बाकी चीज़ें देखें, नन्हे मुन्ने बच्चे हैं माइले से, इनकी क्वालिटी आपके सामने। ये देखिए इस तरह का माल होता है हमारे पास, ये देखिए। तो ये बाकी दोस्त आपको मैं इसके अलावा और इन्होंने कितना माल दिखाया गाँव में फार्म पे, बाकी ये खुद ही आपको बताएंगे। बाकी एक बार फिर भी मैं चला के दिखा देता हूँ। रफ़ीक जरूर कर ले, तो जितना हो सके हमारी हौसला अफजाई करें। वीडियो को लाइक भी करना है, कमेंट भी करना है। अगर वीडियो अच्छी लगे अपने दोस्तों के साथ। ये इनके बच्चे हैं साथ में, देखिए। तो बाकी आप भाई साहब, और ये बाकी अल्हम्दुलिल्लाह से भाई खड़े हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब, क्या हाल है सर? ठीक है। आपका नाम क्या है? क्या नाम है? गुलाम शबीर। और भैया आपका क्या नाम है? आमिर अब्बास। और भाई साहब आपका क्या नाम है? क्या नाम है? गुलाम। अच्छा ये आमिर भैया आप कहाँ से आए हैं? अच्छा ये कौन सी जगह से आए हैं? ये पूरा एड्रेस बता दें, थोड़ा ऊंचा बोलें ताकि दोस्तों को पता जाए। कोई आपके जानवर देखना चाहे तो पूरा एड्रेस बता दें, थोड़ा ऊंचा बोलें जी। अच्छा ये पूरा एड्रेस यही है। अच्छा ये आपने टोटल कितने जानवर खरीदे हैं? ये टोटल 20,000। इसमें बकरियां कितनी हैं, बच्चे कितनी हैं? 7 बड़ी बकरियां हैं और 13 छोटे बच्चे। अच्छा ये आप वीडियो देखे थे, जो जानवर वीडियो में देखे थे वही थे कोई और थे? वही। अच्छा ये आपको जानवर महंगे मिले हैं सही मिले हैं? अच्छा ये तो आपने माल ले, इसके अलावा और आपने कितना माल देखा था गाँव में फार्म? काफ़ी जगहों पे हम गए हैं, काफ़ी घरों में भी सारा माल चेक किया, उसके बाद जो पसंद आया हमने। अच्छा ये कितना अर्सा का वीडियो देख देख के शाम की आपने? तकरीबन 4-5 महीने से देख रहे हैं। तो ये पहले कहाँ पे होते थे वो भी बता दें, किधर रहते थे आप? मतलब पहले आप बाहर कौन से मुल्क में होते थे? मस्कत में। अच्छा ये कितना अर्सा लगा के आए हो? मतलब कितना अरसा लगा के आए उधर मस्कत में? मस्कत में 8-10 साल लगा। 8-10। तो आज आपने कहा उधर छोड़ दिया तो ये जाके बकरियों की गोश्त फार्मिंग करेंगे, इसी तरह की और बात है? सोचा है कि कुछ अपना कारोबार करें। अच्छा ये आपको बकरियां पसंद है ना? सच्ची सच्ची खुल के बता दो। जी बिल्कुल पसंद है। अच्छा हमारे पास अगर आप दोस्त आना चाहे, आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? आए आप, अच्छा ताउन किया खलील भाई ने, और बकरी माल भी माशाल्लाह अच्छा है। इनके पास अपना भी बहुत है और इनके दोस्तों के पास, रिश्तेदारों के पास काफ़ी अच्छा माल है जी। आपको कभी जायज़ मुनासिब माल आपको मिलेगा, तो किसी किस्म का मसला नहीं होता? दोस्त डरते हैं ना कितनी दूर जाएंगे? अच्छा आप भी बता दें, पहले भी आप डरा थे थोड़ा सा महसूस तो बंदे को तो नई जगह जाएंगे, क्या कोई मसला नहीं है। ज़ाहिर है फ़ोन पे रब्ता था, पहली दफ़ा आए हैं, लेकिन किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं हुई। दोस्तों को भी यही मैसेज देना चाहेंगे। तो बाकी अल्हम्दुलिल्लाह इनके लोड करा थे भाई ने 7 बकरियां और 13 बच्चों की खरीदारी कर लिए। भाई साहब पसंद है ना चीज़ें आपको? बहुत अच्छा माल है। भाई साहब आप भी बता दें, ये अभी क्या लगते हैं? ये वाले साहब इनके? ये वाले साहब। अच्छा ये आप कितने बजे इधर पहुंचे थे? हम तकरीबन 12 बजे पहुँचे। बस ये अभी 1-2 बजे का टाइम, फिर आप वापस जा रहे हैं। गाड़ी अच्छा आपको गाड़ी कितने में करा के दी है? गाड़ी हुई है 11,000।
ये अल्हम्दुलिल्लाह से गाड़ी भी 11,000 में करा के दे, बाकी इनके जब लोड करेंगे ना फिर लास्ट में इनकी मुलाकात करवा देंगे। ठीक है भैया, आप आ जाएँ, बाकी लोड कराते हैं। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह से ये अभी गाड़ी पर लोड भाई इनको करा दें। इधर आ जाए साहब, आप भी दोनों इधर आ जाए। भाई साहब ठीक हो गया, मेरी तरफ देखिए, ठीक हो गया। ठीक है भाई, भाई साहब ठीक है अमर भाई, शुक्रिया।